And I hear a lot of people always say that, you know, you guys don't think outside of y'all states, you know what I'm saying, or outside of y'all country, us, you know what I'm saying? So when we look at the map back in history and we see all these different continents, you know what I'm saying, we instantly thought, like, what's out there? Right. Good, y'all. It's the Dumachettes React, and we're back with another video. Who we got today, C? Today, we're back with another American reaction. Super excited about this video, guys. If you're new to us, and we're new to you, make sure you scroll down, hit that subscribe button, and turn on the post notification bell, because we're on the road to 100K. And we cannot get there without you guys, all right? Join the family. Without further ado, let's get into the video. Make sure to subscribe and press the bell icon to never miss any update from Adelphi Motion Pictures. Bharat, Hindustan, India. Aakhir ye desh mahan kyon hai? Why? Why is India great? Because India has the world's second largest population, 1.3 billion. But poverty is a significant issue of this country. यह हमारा सिस्टम पॉलिटिकल इश्यूज नेपोटिज्म वुमेन एम्पावरमेंट लैक ऑफ एजुकेशन डीमोनेटाइजेशन राइट नो नहीं यहां टूथपेस्ट में नमक हो ना हो लेकिन हर एक भारतीय के खून में देश का नमक जरूर होता है कपड़े और कार तो बात की बातें हैं यहां सोच ब्रांडेड होती है नल में पानी भले थोड़ा लेट आए लेकिन चांद में पानी सबसे पहले हमारे चंद्रयान 1 सैटेलाइट ने ही डिटेक्ट किया था And ISRO successfully launched 104 satellites. It is the largest number of satellites launched on a single flight by any space agency in the world. Okay. Aur India mein khel sirf khel nahi hota. Religion hota, junoon hota, pagalpan hota. Which sport are y'all the king of? You know what I'm saying? Because everybody say they're the best at something. Yeah, that's good. One location. What sport is y'all? They show cricket and some other ones I can't name all right quick. But which one did y'all feel y'all killing it in? Yeah, and what was that sport with the... Looked like a wood. I want to say it was baseball? Cricket. It looked like cricket. Let us know. और इन खेलों के मेजर और भगवान भी यही हैं. साथ ही कबड्डी, स्नूकर, शतरंज, लूडो और सांप सीढ़ी जैसे खेलों का जन्म भी भारत में हुआ है. भारत को अगर पर्व और त्योहारों का देश कहा जाए तो गलत नहीं होगा क्योंकि जितने फेस्टिवल यहाँ मनाए जाते हैं शायद ही किसी और देश में मनाए जाते हों. अनेकता में एकता की झलक दिखाते ये त्योहार देश की संस्कृति की महानता को उजागर करते हैं और इंडिया वालों की बातों में जो बात है उसे आप बातों बातों में समझने की कोशिश करना और अगर कोई बात समझ में ना आए देन दैट्स योर फॉल्ट क्योंकि भाषाओं के मामले में भारत विश्व का सबसे समृद्धशाली देश है यहाँ 22 ऑफिशियल लैंग्वेजेस के साथ 1600 से भी ज़्यादा भाषाएँ बोली जाती हैं और तो और इंडिया वर्ल्ड का दूसरा सबसे ज़्यादा इंग्लिश बोलने वाला देश है कुछ भाषाएँ बड़ी तीखी हैं तो कुछ बड़ी मीठी वैसे मीठी से याद आया कि शुगर वाज फर्स्ट कंज्यूम्ड इन इंडिया और 2013 के बाद से सो यॉल आर वन ऑफ द बिगेस्ट प्रोड्यूसर्स ऑफ शुगर आई थिंक दैट्स प्रीटी डोप डिड नॉट सी दैट कमिंग ओह इज इट केन शुगर नाइस इंडिया वर्ल्ड का सबसे बड़ा मिल्क प्रोड्यूसर बन चुका है ये तो थी शक्कर और दूध की बात और इन दोनों के बाद द मोस्ट इंपॉर्टेंट बी फॉर बर्थ और डी फॉर डेथ के बीच में यहाँ सी फॉर चाय होता है और वर्ल्ड में सबसे ज्यादा वेजिटेरियंस भी इंडिया में हैं इंडियन क्यूजींस और यहाँ के मसालों की वाइड वैरायटी ने दुनिया को चटपटेपन का जायका दिया है क्योंकि यहाँ पर बर्गर एक डिश है लेकिन वड़ा पाव एक इमोशन और भारत दालों का सबसे बड़ा उत्पादक देश है हमारी बातें सुनकर अब आप सबको इंडियन फूड की वैल्यू तो समझ में आ ही गई होगी लेकिन You know what I'm saying? We love some seafood. Yes, we love spicy dishes. Yes. Right? And we also have a channel where we love to cook in our kitchen with the family. You feel me? So what dish y'all think will fit us best? Yes, let us know. Yeah. की वैल्यू 3.14159 होती है ये पूरी दुनिया में सबसे पहले आचार्य बुद्ध्याना ने कैलकुलेट किया था वो भी 6th सेंचुरी में और वर्ल्ड की पहली यूनिवर्सिटी तक्षशिला
700 BC में इंडिया में थी, जिसमें 10,500 से ज्यादा लोग 60 से भी ज्यादा सब्जेक्ट्स पढ़ते थे। नंबर सिस्टम, एलजेब्रा, ट्रिग्नोमेट्री, डेसिमल सिस्टम और भी बहुत कुछ, ये सब इस दुनिया में सबसे पहले भारत ने इजाद किया। आयुर्वेद वर्ल्ड का ओल्डेस्ट स्कूल ऑफ मेडिसिन है। भास्कराचार्य ने सबसे पहले ये गण They're known for medicine. Like, oh, yeah. There's a lot of like natural remedies from India. Did you see the map when it had the little glimpse of the map of India? But that, that style map, that's more like you know how they have the new ages of different maps and these new ways of designing it? That style was one way that we remember. I remember it for sure. Yeah, okay. And I hear a lot of people always say that, you know, you guys don't think outside of y'all states. Mm-hmm. You know what I'm saying? Or outside of your country. Yeah, yeah, us. You know what I'm saying? So when we look at the map back in history and we see all these different continents, you know what I'm saying, we instantly thought, like, what's out there? Right. And that's a fact. That's a big fact. की थी कि पृथ्वी सूर्य की एक परिक्रमा करने में कितना समय लगाती है। सुश्रुता को फादर ऑफ सर्जरी कहा जाता है, जिन्होंने आज से 2600 साल पहले अपनी टीम के साथ प्लास्टिक सर्जरी, फ्रैक्चर और इवन ब्रेन सर्जरी तक कर चुके थे। ये तो थी पुरानी बातें। आज की बात करें तो भारत की शकुंतला देवी ने इस फिगर को 28 सेकंड में कैलकुलेट करके वर्ल्ड के ह्यूमन कैलकुलेटर की उपाधि हासिल की है। और ये किस्सा नहीं, कहानी है, सारी दुनिया को जो सुनानी है। सोनी की चिड़िया a number out in front of her and told her exactly what 58,000 times 28 or something like that, she'd be able to get it like that. See, that was a small number for her. You probably saw how big that number was. Yeah. Lord, that's different. कहा जाने वाला हमारा देश 17th सेंचुरी में वर्ल्ड की सबसे richest कंट्री हुआ करता था। 1896 से पहले इंडिया पूरे वर्ल्ड में डायमंड का इकलौता सोर्स था। दुनिया के कुछ सबसे बड़े उद्योगपति भी भारतीय हैं। एंड इंडिया इज द फास्टेस्ट ग्रोइंग इकोनॉमी इन द वर्ल्ड। जीना यहाँ, मरना यहाँ, इसके सिवा जाना कहाँ। यहाँ सिनेमा सिर्फ एंटरटेनमेंट नहीं है, लाइफस्टाइल है, क्योंकि इस प्लेनेट में बॉलीवुड में सबसे ज्यादा फिल्म बनाई जाती है और वर्ल्ड के सेकंड रिचेस्ट एक्टर भी इंडियन है। नाम तो सुना ही होगा। इंडिया हैज लार्जेस्ट नंबर ऑफ न्यूज चैनल इन द वर्ल्ड। एक आम भारतीय नेटफ्लिक्स की एक पूरी सीरीज ऑन एन एवरेज 3 दिन में देख लेता है, जो कि नेटफ्लिक्स के आंकड़ों के अनुसार सबसे तेज है। एंड इंडिया हैज फास्टेस्ट ग्रोइंग टेलीकॉम मार्केट इन द वर्ल्ड। इंडिया से सस्ता 4G नेटवर्क दुनिया की किसी और कंट्री के पास है ही नहीं। विश्व का सबसे बड़ा लोकतंत्र और दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा सैन्य बल हमारे पास है। 26 मई को स्विट्जरलैंड में साइंस डे मनाया जाता है हमारे मिसाइल मैन डॉक्टर APJ अब्दुल कलाम जी के सम्मान में। इंडियन रेलवे वर्ल्ड का सबसे बड़ा एम्प्लॉयर है, जिसने 1.3 मिलियन से भी ज्यादा लोगों को एम्प्लॉयमेंट दिया है। भारत आज चांद तक पहुंच गया, लेकिन कुछ भारतीयों को शौचालयों तक पहुंचाना मुश्किल हो रहा है। लेकिन ये नामुमकिन नहीं है, बिकॉज इंडिया हैज वर्ल्ड्स लार्जेस्ट यूथ पॉपुलेशन। कंस्ट्रक्शन, सिविल इंजीनियरिंग, आर्किटेक्चर, मार्शल आर्ट, योग, ये सब हमारी सभ्यता की देन है। जीरो से लेकर USB को बनाने वाला भी एक भारतीय ही था। टॉयलेट फ्लश की टेक्निक और शैम्पू से लेकर कार्बन पिगमेंट से बनी पेन की इंक, सी शेल से बनी शर्ट की बटन, ये सब कुछ उस देश की देन है, जहां आहार में तो कमी हो सकती है लेकिन संस्कारों में कमी नहीं होती। जहां 3 लाख से ज्यादा मस्जिदें हैं, जो किसी भी दूसरी मुस्लिम कंट्रीज तो क्या पूरी दुनिया में सबसे ज्यादा है। जहाँ एक चाय बेचने वाला इंसान अपनी मेहनत, अपनी सोच, अपनी काबिलियत से देश की सबसे बड़ी शक्ति बन सकता है। जहाँ देश को देश नहीं, माँ, भारत माता समझा जाता है। ऐसे अखंड भारत का नागरिक होने पर हमें गर्व होना चाहिए, और यही वो चीज है जो भारत को एक महान देश बनाती है। दैट्स व्हाई इंडिया इज ग्रेट नेशन। और अगर आपका दिल भी इन बातों से जोरों से धड़कने लगा है, तो इसे अपने साथियों से जरूर शेयर करें। वंदे मातरम। Okay. Man. Now some of it was hard for us to follow along because he was speaking in a language we didn't understand. But a lot of it we were able to catch up on because he said it in English or we understood. Right. Yeah. Not bad. This was a cool video. I feel like some of the things we knew, some of the things learned for the first time about you. Yeah, and I feel like for the questions that I have for India will have to be like a very in person type of thing, because it's like, you know, I like what y'all got going on. I got a lot going on. Yes, let us know your hair care secrets. We'd love to know that. Let us know your remedies. Y'all got a lot of natural remedies. So let us know about that. Yeah.
So we hope you guys enjoyed this video with us. Like this video, subscribe, turn on the post notification bell. We have enabled our super thanks if you like to support the channel that way, as well as our reaction request form is in our description box below. We'll see you soon. Peace.